अरे ओ भैया, क्या कर रहे हो ये? अभी 4 दिन पहले मैंने नई गाड़ी ली और उसकी पन्नी निकाल रहे हो तुम? अरे बता तो दो ये सब क्यों कर रहे हो तुम? हमें ऊंची आवाज सुनना भी पसंद नहीं। हमारे सामने जो ऊंची आवाज में बोलता है उसकी आवाज हमेशा हमेशा के लिए बंद कर दी जाती है।